आज हम बात करेंगे 5 बेस्ट कफ सिरप। जानते हैं कफ सिरप के बारे में। कोरेक्स सिरप जो खांसी और बलगम में राहत दे और सर्दी जुकाम को सही करे। दूसरा है जेडेक्स, सूखी खांसी यानी ड्राई कफ में राहत दे और गले में जलन को शांत करे। तीसरा है एस्कोरिल एलएस जो खांसी और बलगम में राहत दे और छाती की जकड़न, गले में जमी हुई कफ को निकालता है। चौथा है कपसिल जो सर्दी जुकाम खांसी, सफर में उमतली आती है या उल्टी आती है कम करता है, या किसी चीज की एलर्जी है, गले में खराश है तो उसके लिए लाभदायक है। सिर्फ है अस्थाकाइन, बलगम वाली खांसी से राहत दे, सांस नली में जो साए साए की आवाज आती है उसको सही करे।